हाँ भाई साहब बोलो। भाई जी कोई खांसी की शीशी दो यार। लो रुको पी। बढ़िया सी दो, लेता है आराम आ जाए। अच्छा लो भाई साहब लेते हैं राम आओ। भाई जी या मत दो यार, या तो मत ले लो, टंकी दो, लेता है आराम आवा, सूखी खांसी दो। नहीं आगे तो फिर भाई साहब तैयार लो तो ले भाई किसा डालो एक में राम आओ साहब एक रात में एकदम भाई। गली में